मैं सपोज आपको ये बोलता कि ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये आप लोगों को पता है। मैं बोलूँ इसके रियल रूट्स कब कब होंगे, तो आप सबको लोग को पता है कि डी इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो पे होते हैं। वही मैं पूछ लूँ कि इमेजनरी रूट कब होंगे, डी इज लेस देन जीरो पे, ये भी आप लोगों को सबको पता है। बट मेरे को ये बताना है क्या ये ऑलवेज ट्रू है, ये ऐसा डी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो डी लेस देन जीरो पे ऐसा ही होगा, इमेजिनरी रिजल्ट ये हमेशा ही ट्रू है क्या? तो इसका आंसर है नो। तो बताओ इस पे कंडीशन क्या क्या है। तो देखो इस पे कंडीशन, एक ही कंडीशन है कि जो इसके कोफिशिएंट है ए बी सी, ये तीनों रियल होगा तभी ये कंडीशन करेक्ट है, अदरवाइज ये कंडीशन अपन नहीं बोल सकते।